हेलो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एम्ब्रोडिलियस सिरप के बारे में। यह सिरप किन किन बीमारियों में दी जाती है। इस सिरप का उपयोग मुख्य रूप से खांसी और सांस जैसी समस्याओं में किया जाता है, जैसे सीने में जकड़न, सांस लेने में परेशानी, गले में कड़कड़ाहट और सर्दी खांसी में यूज कर सकते हैं। अन्यथा आप डॉक्टर के सलाह से लें।